अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। आज मोहम्मद यासीन का पहला दिन था स्कूल में, फ़र्स्ट डे था। तो आज हम उसको अभी लेने जा रहे हैं। तो यहाँ पर यासीन के पापा जो हैं वो पहले से बाहर खड़े हुए थे। ये हमारी फरारी तैयार है। फरारी पे फरारी पे बैठे हैं फरार खान। जल्दी करो यार, जल्दी चलो, चलें। रास्ते की सैर करवाते जाते हैं। हमारे घर के बाहर एक पार्क है और पार्क लोगों को स्मार्ट करने के लिए बनाया जाता है ताकि यहाँ पे बंदे औरतें थोड़ी सी वॉक करें और स्मार्ट हो जाए। लेकिन वो अलग बात है कि हमारे जैसे बंदों को अलाउ नहीं है। नहीं, बंदों को अलाउ नहीं है बाकी, लेकिन हमारे जैसे बंदे फिर भी नहीं स्मार्ट होते। यासीन का स्कूल ज़्यादा दूर नहीं है, बस एक गली छोड़ के दूसरी ज़्यादा गली में दूर जो नहीं है उसका स्कूल, जाएगा। लेकिन फिर भी मोहम्मद यासीन का स्कूल। ये थोड़ा सा रोड को क्रॉस करना है, उसके बाद गार्ड उसको लेने जा रहा है। मैंने ये वाला स्कूल चूज़ किया क्योंकि एक तो ये घर के करीब था और दूसरा ये कि मतलब ये मॉन्टेसरी लेवल का बहुत अच्छा स्कूल है। अभी फ्लैट शर्ट पैक कर रहा होगा, इसकी वजह से लेट हो गया, लेकिन वैसे आएगा सुबह जाते हुए तो बहुत रो रहा था, लेकिन देखते हैं आते हुए कैसे आता है। खुशी खुशी वापस आता है या रोते हुए वापस आता है। अभी इंतज़ार कर रही हूँ, खुद जाके देख लूँ या मैंने उस पर इंतज़ार कर। ओह आ गया। और क्या हुआ, इतने स्लो लगता है मेरे से नाराज़ हो गया। अल्लाह हाफिज़ तो कह दो अंकल को। अल्लाह हाफिज़। चौधरी साहब कैसे हैं आप? ठीक है, जिप खुली है यार। माशाल्लाह, ये कितने बाल करना है? आगे रख दें, उसके जगह है, ये अपने आगे रख लेगा। यार पकड़ लो। नहीं, वो उसका मीटर टूट जाएगा, ये वाला मीटर टूट जाएगा। टूट दे यार। नहीं ना, यहाँ पे रख लो ऐसे। हाँ, मोहम्मद पकड़ के रखना, ठीक है। मेरे बेटे का नजर क्या आएगा? मेरे बेटे ने आज क्या पढ़ा है? हाँ, काम किया। क्या काम किया? कैट। ओए, कैट के बेबीज भी हैं। और क्या काम किया? लंच पूरा फिनिश किया? हाँ जी, पूरा। लंच में क्या खाया था मेरी बेटी ने आज? कॉल है, आंटी ने भी खिलाया था। आंटी बड़ी है भुखड़। और आंटी भी खा रही थी। अच्छा, और आपने माइलो पी लिया था? ये आंटी ने पिया था। माइलो पूरा पिया था? आजकल की जो आया है ना आंटियाँ, जो उन्होंने स्कूल में रखी हैं, बच्चों का खाना वही खा जाते हैं। बस आपने नहीं खाया था? ग्रेप्स खाए थे? आपने भी खाया हम था? पहुंच चुके हैं। हम गाड़ी पहुंच गए हैं। ये हमने सब्जी भी लगाई हुई है, देखें कद्दू। ये सब्ज़ी में हमने सब्ज़ी लगाई थी, तो सब्ज़ी में लगे हुए हैं बैंगन माशाल्लाह। और एक वो है बैंगन लगा हुआ छोटा सा, ये अभी छोटा है। और एक ये तो बड़ा हो गया। ये मोहम्मद यासीन ने और हम अब इसके अब्बू ने लगाई है इस पे सब्ज़ी। ये है बैंगन वाला पौधा और ये है हरी मिर्चों का पौधा। मोहम्मद, हमने कभी नहीं तोड़ी, लोग ही तोड़ के ले जाते हैं। जो हमने कभी नहीं तोड़ी, बाकी लोग तोड़ के ले जाते हैं। आज इसकी मिट्टी थोड़ी सी ड्राई हुई हुई है, तो अभी हम इसको जो है पानी लगाएंगे। हाँ जी, ये देखें, इस पर रेड वाली मिर्च लगी हुई है, ये रेड मिर्च वाली है। तो दूसरा नहीं तोड़ना नहीं है कुछ भी आपने, ओके। एक वो है बैंगन का पौधा, इस पर भी बैंगन लगा हुआ है छोटा सा। चलो आ जाओ।
तोड़ो ना यार। और इधर लेमन का भी है, ये लेमन का भी है पौधा यहाँ पे, लेकिन लेमन इस पे जो है बहुत थोड़े से हैं। वो गिर गए हैं। एक जो पक जाते हैं वो खुद ही गिर जाते हैं इसकी। और पठानों के बच्चे जो है सब कुछ तोड़ के ले जाते हैं। पठानों के बच्चे तोड़ के ले जाते हैं। एक बैंगन का पौधा ये भी है, इस पर भी एक बैंगन लगा हुआ है। अब ये है कि आज हम इसकी आज हम अपनी क्यारी की जो है वो सफाई करेंगे और आपके साथ शेयर करेंगे। चलो मोहम्मद, वो छोटा है। मोहम्मद आ जाओ, आ जाओ। ऊपर चढ़ना क्या? ये वाली क्यारी जो है हमारी साफ़ हो गई। यहाँ पे हम सर्दियों के सब्ज़ी लगाएंगे। तो अब आज कल हमने ये वाली साफ़ की थी, अब आज हम जो है वो वाली क्यारी जो है हमारी वो वाली साफ़ करेंगे इंशाल्लाह। लेमन लेमन तो आपने ले लिया, अब क्या करोगे इन लेमन का? अच्छा चलो लेट्स गो टू द होम। से अस्सलाम वालेकुम। जो बैंगन वहाँ पर पक गए थे, अब मैं उनको वहाँ से तोड़ने के लिए जा रही हूँ। यहाँ पे हम तोड़ेंगे अपना बैंगन। ये वाला बैंगन जो है ना, ये वाला ये सही बड़ा हो गया और पक भी गया, तो ये वाला तोड़ लेती हूँ। कैसे तोड़ूँ, टूट ही नहीं रहा। आए हाय, ये तो डंडी भी ख़राब हो रही है। एक ये तोड़ लिया बैंगन मैंने, ये अभी छोटा है, दूसरा ये दोनों छोटे हैं। एक ये है, ये लगा हुआ, ये भी छोटा है, और एक ये है, ये वाला भी अभी छोटा है। इतना प्यारा बैंगन है। और एक इधर लगा हुआ था, ये वाला बैंगन भी अभी छोटा ही है, लेकिन ये प्यारा है, मतलब ये पका हुआ है। तो एक ये वाला बैंगन भी तोड़ लेते हैं, ठीक है। और 2 बैंगन खूबसूरत। देख लूँ कि मोहम्मद यासीन ने अपना लंच फिनिश किया है या नहीं, क्योंकि आजकल के बच्चे जो है ना कुछ भी नहीं खाते। मोहम्मद यासीन तो ऐसे है कि ये बार बार कहता है कि मैंने नहीं खाना, तो फिर मुझे छोटा सा आइडिया हो जाएगा कि अभी मैंने इसके साथ खाना खिलाने वाला। ओहो, एक साइड से टूट गया। हाँ, मैंने इसको आज नगेट्स दिए थे और ग्रेप्स दिए थे, वो खा लिया, लेकिन इसने ब्रेड नहीं खाई। चलो कोई बात नहीं। मोहम्मद आओ, फ्रेश हो जाओ।